ये जिसे भैया बोलो वैसे बोलना चाहिए अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ना है। लो, एकदम पूरा आल दिख रहा है उसमें। हाँ पूरा आल दिख रहा है। हाँ। पूरा कुर्सी सेट कर देते थे मसाज करके। कुर्सी सेट कर देते थे।
कुमुदवर म्हणतो. नाही चालू आहे पुन्हा थैंक यू प्रकाश जी, बहुत अच्छे, थैंक यू सो मच।